भ्रष्ट सरकार के खिलाफ आवाज़ करें, इन भ्रष्ट नेताओं को खिलाफ जोरदार लड़ें, ताकि हमारा जो हक है ये हक मिले। अंदर हक, अगर हक नहीं मिलता है तो इसी तरह से आप किसानी लाइन में मजदूरी ज़िंदगी भर करते रह जाइएगा। अपना परिवार या हमारा भी परिवार का खुशी नहीं मिलेगा। अंदर अगर आप खुशी चाहते हैं, आप परिवार में खुशी चाहते हैं, तो इस सरकार से बरियारी लेना होगा, इस सरकार से लड़ कर लेना होगा। ये सरकार आसानी से देने वाली नहीं है। तो मैं सभी किसानों से, सभी मजदूर भाइयों से ये नम्र निवेदन करता हूँ, नौजवान साथियों से निवेदन करता हूँ, जो घर में जो किसान के जो बेटे हैं, जो शिक्षित हमारे भाई हैं, उन सभी लोगों से मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप लोग लड़ें और इस हक में, अपनी किसानी में नल विभाग के खिलाफ जोरदार आवाज़ उठाएं, ताकि नहर विभाग जो है, वो नहर विभाग हमारे खेतों में हमारी सिंचाई के लिए व्यवस्था, पानी समय पर दें। और जब बाढ़ होती है तो वहीं बाढ़ में जो हमारा फसल बर्बाद करने के लिए नहर विभाग भी पानी देता है। तो इन सभी के खिलाफ लड़ना होगा। हम एक किसान हैं। जिस तरह से सभी नेता एकजुट होकर अपने चुनाव प्रचार के लिए, अपनी सरकार बनाने के लिए एक हो जाता है, कोई भी पार्टी हो, उस पार्टी के सभी कार्यकर्ता एक हो जाता है, तो उसी तरह से हम सभी किसान, सभी मजदूर, सभी लोग एक साथ एक लेवल पर रहकर एकजुट होकर इस भ्रष्ट सरकार के खिलाफ लड़ाई लड़ने के काम करें। जब तक नहीं लड़ेंगे, जब तक हमारा हक नहीं मिलेगा। ये वीडियो आपको सही लगेगा तो शेयर कर दीजिएगा। मैं मंटू जादव, जन सेवा मोर्चा से बोल रहा हूँ। इसी के साथ मैं अपनी बात को विराम देता हूँ। जय हिंद, जय भारत।